पूत सपूत सुनी परना माता सुनी कुमाता। लेकिन आज एक ऐसा रचा इतिहास तूने विधाता। पूत तो रह गया सपूत, लेकिन माता हो गई कुमाता। ये कहानी है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले की, जो कि कोयले के लिए प्रसिद्ध है। एक ऐसी घटना जिसने अपने माँ को ही अपने बच्चे का कातिल बना दिया। जी हाँ, वो भी जाने अनजाने में। ये कहानी है उस माँ की जिसे अपने बेटे के पेट में अचानक से जलन, उल्टी, बुखार महसूस हुई और वो तुरंत डॉक्टर के पास गई और वहां से दवा लेके आई। उस माँ का नाम था अफसाना। उसने उसके गोद में उसका 4 साल का बच्चा उस तड़प रहा था, अपनी माँ के आंचल को नन्ही उंगलियों से पकड़ रहा था। कह रहा था, माँ दर्द हो रहा है पेट में, माँ बुखार हो रहा है। उस बेचारी महिला के पास पैसे भी नहीं थे दवा लाने के लिए। उसने कहीं से उधार लेके पैसे से दवा ले आई। दवा का नाम था कोर्डेफ कफ सिरप। ध्यान रखिए, कोर्डेफ कफ सिरप। सिरप पे लेबल लगा हुआ था बच्चों के लिए सुरक्षित। जैसे उसने बच्चे के मुंह में चम्मच से दवा पिलाई, बच्चा खुश हुआ। उसने कहा, माँ मीठी लग रही है, एक चम्मच और दे दो। माँ ने प्यार से दुलार से एक चम्मच और दिया। अचानक रात में, आधी रात में बच्चे ने उठा और रोना चिल्लाना शुरू किया कि माँ दर्द हो रहा है, पेट में बहुत ज़्यादा जलन हो रही है। वो दौड़ती हुई अपने आस पड़ोस के पास उसकी माँ अफसाना गई। उसने पड़ोसियों को बुलाया, उसके मदद से उस बच्चे को लेकर हॉस्पिटल गई। डॉक्टर ने कहा, यह जो आपने इसको दवा पिलाई है, ये दवा नहीं जहर है, जिसने बच्चे के गुर्दे खत्म कर दिए। इस दवा से अभी तक करीब करीब 19 बच्चों की डेथ हो गई है। सितंबर महीना से लेके अब तक की ये बात है। वास्तविक में उस दवा में डीईजी मिलाई गई थी, डाई इथिलीन ग्लाइकोल, जिसने बच्चे के शरीर में जाके जहर का काम किया। WHO की माने तो दवा में इसकी मात्रा 0.1% होनी चाहिए, लेकिन इस दवा में इसकी मात्रा 50% थी। यह जो डीईजी है, डाई एथिलीन ग्लाइकोल, इसको गाड़ियों के ब्रेक फ्लूइड या पेंट में डाला जाता है। यह विडंबना देखिए, क्या कोई कंपनी जिसने इस दवा को बनाई थी किसी मासूम की जान लेके मुनाफा कमाया? यह कहाँ तक जायज है? क्या मुनाफे के लिए अपने ही माँ के हाथों अपने ही बच्चे को मरवा देना? जी हाँ, मरवा देना। यह एक तरह से देखे तो हत्या है, और हत्या की साजिश में बेचारी माँ का दोष है। क्या दोष था उस माँ का, क्या दोष था उस बच्चे का, जिसने इतनी बड़ी वारदात को अंजाम देने का काम किया? यह कहानी सिर्फ अफसाना की नहीं है। यह कहानी मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा के परसिया में 7 बच्चे, शहर में 3, चुराई में 2, बैतूल और पदरौना में बाकी। सितंबर से लेके अब तक हर जगह यही सिर्फ यही कहानी। क्या बीतती होगी उस माँ पे जब वो सोचती हो कि मैंने अपने बच्चे की तबीयत सही करने के लिए दवा पिलाई थी, जबकि जो दवा उसने पिलाई वो जहर का काम कर गया। इसके लिए सबसे पहले गुनहगार तो तमिलनाडु की श्रेयसन फार्मास्यूटिकल कंपनी है, जो कांचीपुरम में है। दवा में ग्लिसरीन चाहिए थी, पर ग्लिसरीन महंगी होती है, इसके चलते डीईजी मिलाई गई। और
जितनी की मात्रा में मिलाई जानी चाहिए थी उससे 50 गुना प्रतिशत में अधिक मिलाई गई, जिस कारण यह दवा जहर बन गई। हालांकि तमिलनाडु ड्रग कंट्रोल ने 2 अक्टूबर को मिलावटी बताया था इस दवा को। सरकार के आरोप के बाद में मालिक भाग गए, कंपनी सील हो गई। लेकिन इससे हुआ क्या? दूसरे गुनहगार वो डॉक्टर है जिसने चंद कमीशन के चलते इस दवा का नाम लिखा और बताया कि इस दवा को पिलाओ तुम्हारे बच्चे ठीक हो जाएंगे। मेरे तीसरा गुनहगार सरकारी सिस्टम है, जो लाइसेंस देके जहर की बोतलें बिकने देता है बिना टेस्टिंग किए। क्या यही सिलसिला चलता रहेगा जब तक किसी की जान नहीं जाएगी, जब तक किसी बेगुनाह की मौत नहीं होगी, तब तक हमारा सिस्टम हम सोए रहेंगे कान में तेल डाल के। कोई फर्क नहीं पड़ता, जो हो रहा है होने दो, बाद में जो नतीजा होगा देखा जाएगा। और ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हुआ है। इससे पहले वही डीजी यही कहानी 2020 में जम्मू में 12 बच्चे, 2022 में गाम्बिया में 66 बच्चे इसी दवा इसी डीजी के चलते मरे। लेकिन हमने सीखना कहाँ है, हमने जानना कहाँ है? लाइसेंस बांट रहे हैं धड़ल्ले से, कोई भी कंपनी हो उठाए दवा अपना बनाए बेचे, पैसे आने चाहिए, टैक्स मिलना चाहिए। मध्य प्रदेश ने 1 अक्टूबर को तमिलनाडु सरकार को पत्र लिखा, जांच हुई और यह बात सत्य निकली। अब सब जगह यह दवा बैन है। मध्य प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश, सब जगह यह दवा बंद है। आप भी अगर बच्चे को किसी की दवा कफ सिरप दे रहे हैं, ध्यान रखिए इस दवा का नाम है कोर्डा कफ सिरप। यह दवा ना दें बच्चों को। इतना सब कुछ हो जाने के बाद सरकार ने 4 लाख मुआवजा देने की घोषणा की। लेकिन क्या होगा मुआवजे से? वो माँ जिसने 9 महीने अपने बच्चे को पेट में पाल के जन्म दिया, क्या 4 लाख से उसकी भरपाई हो जाएगी? वो जिसके घर का चिराग गया, क्या सरकार 4 लाख दे के उसके घर का चिराग लौटा सकती है? यहाँ सवाल मुआवजे और 4 लाख रुपए की नहीं है। सवाल है कि ऐसी घटनाएं होने ही हम क्यों देते हैं? अगर सरकार ने थोड़ी सी सावधानी बरती होती तो ये दुर्घटना ना हुई होती। इसके चलते अभी भी 5 बच्चे जिंदगी और मौत के बीच हॉस्पिटल में रह रहे हैं। उनके माँ बाप दुआएं कर रहे हैं कि हमारे बच्चा एक बार ठीक हो जाए। बाकी प्रभु की मेहरबानी है, प्रभु की मर्जी है, जो होना होगा वो तो होगा। मेरी आपसे गुजारिश है, कोई भी दवा लेते हैं तो एक बार अच्छे से उसकी डॉक्टर से जांच कराएं। नहीं तो ये, मैं सारे डॉक्टर और कंपनियों को नहीं कह रहा, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो चंद पैसों के लिए जिंदगी और मौत का सौदा कर देते हैं। बच्चे मर रहे हैं, मैं जब जब सोच रहा हूँ दिल फूट फूट के रो रहा है। क्या बीत रही होगी उस माँ पे, उन तमाम माँओं पे जिनके साथ ये घटना हुई है, जिनका बच्चा 1 दिन पहले 2 दिन पहले हंसता खेलता हुआ था, घर में सब कुछ ठीक चल रहा था, अचानक उसके पेट में दर्द होती है, खांसी होता है, बुखार होती है, जाते हैं डॉक्टर से दिखाते हैं, डॉक्टर ये दवा देता है लिख के चंद कमीशन के लिए, और वो दवा ला के पिलाते हैं और बच्चे की अचानक मौत हो जाती है। ये विडंबना देखिए
उस कंपनी की जिस कंपनी ने इस दवा को बनाया, और चंद पैसों के मुनाफे के लिए किसी बेगुनाह बच्चे की जान ले ली, उसके माँ के हाथों ही। क्या बीतती होगी उसके माँ के सपनों में जब वो बच्चा आएगा, पूछेगा माँ मेरा गुनाह क्या था, जो मेरी तबीयत खराब हुई बस यही मेरी गलती थी। बाकी आप अपना विचार कमेंट के माध्यम से रख सकते हैं।